enough treatment. Can anyone say, can anyone give an example to observe that light travels in a straight line? How can we observe this? Tyndall effect. Tyndall effect. Yes. There is the example of Tyndall effect. है ना? Tyndall effect एक example है जिसमें हम लोग जान सकते हैं कि light हमेशा एक straight line में propagate करता है. है ना? धुआं. This is a container, है ना? Bottle. इन विच स्मोक पार्टिकल आर फील्ड अप, है ना? इसमें जो है स्मोक पार्टिकल हम डाले हुए हैं और इस डेमोन्स्ट्रेशन के थ्रू हम लोग जानेंगे, है ना, देखेंगे कि लाइट किस तरह से एक स्ट्रेट लाइन में ट्रेवल करता है, है ना? और यहाँ पर जो इफेक्ट होगा, है ना, वो इन्होंने जो बताया क्या है, टिंडाल इफेक्ट, है ना? तो दिस इज अ सोर्स ऑफ लाइट, है ना, लेजर, है ना? ऑल ऑफ यू नो अबाउट दिस, है ना? दिस इज अ लेजर एंड आई एम यूजिंग दिस एज अ सोर्स ऑफ लाइट, है ना? यहाँ पे इसको जो है हम एक इंसिडेंट रे की तरह यहाँ पे डाल रहे हैं, है ना? और यहाँ पर आप लोग सभी इसको देख सकते हैं कि लाइट जो है एक स्ट्रेट लाइन में प्रोपोगेट कर रहा है, ट्रेवल कर रहा है ना? नो मैटर हाउ आई एम इंसिडेंटिंग द लाइट रे, है ना, द लाइट रे इज इंटरैक्टिंग विद द पार्टिकल्स ऑफ द स्मोक विच इज इनसाइड दिस bottle, but the path of the light is what, in a straight line. It is not deviated, it is not changing its direction, है ना? सभी देख पा रहे हैं ना इसको? Yes. है ना? तो this is the demonstration that shows us that light travels in a straight line, है ना? In a straight line, है ना? Now the second thing is what we study in the चैप्टर ऑफ रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट. देर आर टू लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, है ना? कैन एनी वन से व्हाट आर द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन? यस, इंसिडेंट रे, रिफ्लेक्टेड रे एंड द नॉर्मल रे एट द पॉइंट ऑफ, एट द पॉइंट ऑफ इंसिडेंट ऑल लाइन द सेम प्लेन. यस, द सेकंड इज एंगल आई इक्वल टू एंगल आर. यस, यू आल्सो वांट टू से. तो दिस इज मींस दीज आर द टू लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन. फर्स्ट वन इज व्हाट? The angle of incidence and the angle of reflection will be equal to each other, है ना? And the second one is what? The point of incidence, the point of normal and the point of reflection will lie on a same plane, है ना? अच्छा, what is the reflex means? What is the condition for reflection of light? What is the condition? Can you say? Plane surface. Only plane surface can reflect light. No, plane polished. Yes, the surface should be polished, है ना? The surface should be polished, है ना? The surface, if the surface is highly polished, then the reflection will take place very clearly and very precisely. But if the surface is not properly polished, then the reflection will be what? Not properly, है ना? And if the surface is rough, then the reflection which take place on that situation, क्या होगा उसमें? It move in different path. What type of reflection will be that? Irregular reflection, है ना? Means that will be the irregular reflection and that will be also called as diffused reflection, है ना? तो I am incidenting a light ray, है ना, on the wall of your classroom, है ना? This shows that here it is the irregular reflection, है ना? It is the irregular reflection. You can also say this, that here diffused reflection is taking place. But I have a polished surface, that is plane mirror, which we use in our homes, है ना? हम लोग use करते हैं इसको सभी अपने घरों पे, है ना? And the surface of a plane mirror is highly polished. We have a plane mirror, है ना? And this plane mirror we are using for the reflection of light, है ना? ये एक polished surface का example है. यहाँ पर जो है हम लोग light को incident करेंगे और देखेंगे कि reflection जो है वो कैसे होगा, है ना? देखो, अगर ये इस polished surface पे देखो, अभी जो है light पड़ रहा है, incident हो रहा है,
है ना, और उसका हमको रिफ्लेक्शन कहीं ना कहीं दिख रहा है ना। लेकिन अगर इसी लाइट को हम किसी रफ सरफेस पे डाल रहे हैं तो वहाँ पे वो डिफ्यूज्ड रिफ्लेक्शन हो रहा है, और इसके बाद इसका कोई रिफ्लेक्शन हमको कहीं पर नहीं दिख रहा है ना। एंड यूजिंग दिस डेमोन्स्ट्रेशन वी कैन ऑल्सो वेरीफाई द सेकेंड लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, दैट इज एंगल ऑफ इंसिडेंस विल बी इक्वल्स टू एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, है ना। इफ वी एज्यूम अ नॉर्मल ऑन द प्लेन ऑफ दिस मिरर, है ना, देन द एंगल बिटवीन द इंसिडेंट रे एंड द रिफ्लेक्टेड रे विल बी इक्वल्स टू ईच अदर, है ना। जो भी एंगल बनेगा नॉर्मल के साथ रिफ्लेक्टेड रे का और इंसिडेंट रे का, वो जो क्या होगा, एक दूसरे के बराबर होगा, है ना। तो दीज आर द डेमोन्स्ट्रेशन फॉर द लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, है ना। अब जो है वी आर मूविंग फॉरवर्ड एंड मूविंग टू द इमेज फॉर्मेशन, है ना, इमेज फॉर्मेशन। इन द लाइट चैप्टर वी स्टडीड अबाउट द टू टाइप ऑफ मिरर, है ना। टू टाइप का मिरर हम लोग पढ़ते हैं, कंकेव और कन्वेक्स। कौन सा वो मिरर है कोई बता सकता है? कनकेव और कन्वेक्स मिरर होता है। अब ये कनकेव और कन्वेक्स मिरर तुम लोगों को दिया जा रहा है, है ना, और पूछा जा रहा है कि विदाउट टचिंग देम हाउ कैन यू डिस्टिंग्विश दोज टाइप ऑफ मिरर्स, विच वन ऑफ इज कन्वेक्स एंड विच वन ऑफ इज कन्वेक्स, हाउ कैन यू इजीली समझ सकते हैं ना, एकदम इजीली उसको कैसे हम लोग जो है पहचान सकते हैं। अगर हमारे हाथ में एक कन्वेक्स मिरर होगा, है ना, तो उसको हम अपने चेहरे पे सामने लाएंगे, ठीक है, या दूर ले जाएंगे, कहीं भी ले जाएंगे, तो मेरा चेहरा का एक फुल इमेज बनेगा, डिमिनिश्ड इमेज बनेगा, है ना। लेकिन अगर एक कनकेव मिरर को हम अपने चेहरे के नज़दीक लाएंगे, जो कि उसका फोकल लेंथ और पोल के बीच होगा, है ना, फोकस और पोल के बीच होगा, तभी एक मैग्नीफाइड इमेज बनेगा, और पूरे चेहरे का नहीं, चेहरे का किसी एक पार्ट का बनेगा, है ना, पूरा चेहरे का नहीं, चेहरे का किसी एक पर्टिकुलर पार्ट का बनेगा, है ना, जब हम उस मिरर के फोकस और पोल के बीच में अपने चेहरे को एडजस्ट करेंगे तब, है ना। दिस इज मींस इन द चार्ट पेपर आई हैव मेंशन द पॉइंट दैट इज पोल ऑफ द मिरर, दिस विल बी द फोकस ऑफ द मिरर एंड दिस इज विल बी द सेंटर ऑफ कर्वेचर ऑफ द मिरर, है ना। हम जैसा कि बताएं कि इस मिरर का फोकल लेंथ कितना है, 15 सेंटीमीटर, है ना, तो यहाँ पोल से इस फोकस का दूरी 15 सेंटीमीटर है, है ना, और इस फोकस से इस सेंटर ऑफ कर्वेचर का दूरी कितना है, 15 सेंटीमीटर है, है ना। तो यहाँ पर हम लोग इस मिरर को लगा दिए, है ना, पोल पे, एंड दिस विल बी द स्क्रीन, है ना, दिस विल बी द स्क्रीन फॉर ऑब्टेनिंग द इमेज विच विल बी फॉर्म्ड ड्यू टू द रिफ्लेक्शन फ्रॉम अ कनकेव मिरर, है ना। ऑन स्क्रीन वी ऑलवेज ऑब्टेन द रियल एंड इन्वर्टेड इमेज, है ना, इन द केस ऑफ वर्चुअल इमेज वी विल नॉट यूज द स्क्रीन, है ना, मीन्स दोज टाइप ऑफ इमेज विल नॉट बी ऑब्टेंड इन द स्क्रीन, है ना, स्क्रीन पे वो इमेज ऑब्टेंड नहीं होगा, है ना। रियल और इन्वर्टेड जो इमेज बनेगा वही हमको स्क्रीन पे दिखेगा, बाकी सारा कहाँ पे दिखेगा हमको, बिहाइंड द मिरर, है ना, मिरर के अपर्चर पे ही दिखेगा, है ना। एंड दिस कैंडल विल प्ले अ रोल ऑफ ऑब्जेक्ट, है ना। पहला केस जो हम लोग देखने वाले हैं इमेज फॉर्मेशन का, है ना, द फर्स्ट केस वी आर गोइंग टू सी और ऑब्जर्व दैट इज द ऑब्जेक्ट इज केप्ट इन बिटवीन पोल एंड फोकस, है ना। जब हम लोग कनकेव मिरर के फ्रंट में किसी ऑब्जेक्ट को उसके पोल और फोकस के बीच में रखते हैं तो उसका जो इमेज बनता है उसका करेक्टरिस्टिक्स इनमें से कौन बताएगा, जरा बताओ कोई, वर्चुअल एंड इरेक्ट बनेगा। पोजीशन क्या होगा इमेज का, बिहाइंड द मिरर होगा, और साइज क्या होगा इमेज का, मैग्नीफाइड होगा, है ना, मैग्नीफाइड इमेज बनेगा। तो ये चीज तो हम लोग थ्योरी में पढ़े हैं, है ना, बट वी हैव अ डेमोन्स्ट्रेशन हियर टू सी टू वॉच टू ऑब्जर्व दैट आइदर द इमेज इज फॉर्मिंग मैग्नीफाइड और नॉट
either the image is forming behind the mirror or not, है ना? तो you all have opportunity to see, to watch that demonstration, है ना? तो you can see the image is forming on the mirror, है ना? And the size of the mirror is what? Magnified, है ना? सभी को तुम लोग देख सकते हो. We are going to change the position of the object, है ना? And we will place the object at focus, है ना? तो फोकस पे रखो जी ऑब्जेक्ट को, देखो क्या होता है. अच्छा, फोकस पे जब रखा जाएगा ऑब्जेक्ट को तो कहाँ पे होगा? इमेज इनफाइनाइट, इन्फिनिटी पे बनेगा, है ना? मगर मान लो इन्फिनिटी में कोई स्क्रीन होगा तो वहाँ पे वो दिख सकेगा, लेकिन वो इमेज का साइज क्या होगा? बहुत ही बड़ा बनेगा, है ना? हो सकता है कि वो जो पीछे लगा हुआ है ना, वो बोर्ड टाइप का जो है, उतना बड़ा स्क्रीन चाहिए होगा इसको देखने के लिए, इतना छोटा सा ऑब्जेक्ट का इमेज को देखने के लिए, है ना? तो ये होगा उसका इमेज फॉर्मेशन, हाईली मैग्नीफाइड होगा वो, है ना? अब जो है हम लोग ऑब्जेक्ट के पोजीशन को फिर से चेंज कर रहे हैं, है ना? एंड वी आर पुटिंग द ऑब्जेक्ट बिटवीन सेंटर ऑफ कर्वेचर एंड द फोकस, है ना? तो अब सी एंड एफ के बीच में जब रखेंगे ऑब्जेक्ट को तो कहाँ पे मिलेगा? बियॉन्ड सी, है ना? द इमेज विल बी ऑब्टेंड बियॉन्ड सी एंड वी हैव टू सेट द स्क्रीन बियॉन्ड सी फॉर ऑब्टेनिंग द इमेज ऑफ द ऑब्जेक्ट, है ना? स्क्रीन को लगाओ जी वहाँ पे, बियॉन्ड सी मैग्नीफाइड है ये कैमरा का क्षेत्र, मैग्नीफाइड है, है ना? वो इमेज क्या है? मैग्नीफाइड है और रियल एंड इन्वर्टेड है. पोजिशन ऑफ द इमेज क्या है? बियॉन्ड सी. देखो बियॉन्ड सी है कि नहीं स्क्रीन, है ना? नाउ चेंज द पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड कीप द ऑब्जेक्ट एट सी एट द सेंटर ऑफ कर्वेचर, है ना? एंड इन केस ऑफ सेंटर ऑफ कर्वेचर वेयर विल बी द इमेज फॉर्म? एट सी, है ना? तो अब स्क्रीन को एट सी पे हम लोग सेट करेंगे, है ना? लगाओ जी स्क्रीन सी. बन गया, बन दिख रहा सर. यस सर, सेम सेम साइड सर, अपना उंगली दीजिए. हां थोड़ा ऊपर होगा स्क्रीन, उधर दिखे. हट जा, हट जा उधर. हां वो दिख रहा ना, वो उधर कीजिए तो उसको. हां ये देखो जरा, एट सी पे है ना? इमेज हम लोग का कहाँ पे मिलेगा? सी पे, है ना? और इमेज का साइज कैसा होगा? सेम साइज मिलेगा, है ना? वो लव थोड़ा हवा के कारण इधर उधर हो रहा है, इसीलिए, नहीं तो वो खड़ा होता तो वो खड़ा इमेज बनता वहाँ पे, है ना? ठीक है, अभी देखो वो इमेज बन रहा है ना? ठीक है, अनुज कुमार आके देख लोगे जी? हाँ ठीक है, ठीक है ना? इमेज बन गया. अब जो है हम लोग ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखेंगे? बियॉन्ड सी, है ना? We will put the object beyond C and where we will get the image? Between C and F. Between C and F. Put the screen between C and F. है ना? ये बढ़िया. दिस इज द ब्यूटी ऑफ फिजिक्स. अब जो है हम लोग पोजिशन चेंज करेंगे ऑब्जेक्ट का, है ना? और उसको इन्फिनिटी पे ले जाएंगे, है ना? ले जाओ जी इन्फिनिटी पे उसको. हाँ एकदम किनारे रख दो. हाँ वहाँ पे रखो किनारे पे. हाँ यस, है ना? एंड द इमेज विल बी फॉर्म्ड एट वेयर? वेयर? फोकस पे बनेगा. और वो इमेज कैसा बनेगा? बस इतना. हाँ ठीक है, इसका पॉइंट हट जाइए, है ना? वो देखो जो नीचे बन रहा है वो इमेज है ना, बाकी उसका एक रिफ्लेक्शन. एंड इन द केस ऑफ कन्वेक्स मिरर वी फॉर्म द इमेज इन टू पोजीशन बिटवीन द पोल एंड द इन्फिनिटी एंड द सेकंड पोजीशन विल बी व्हाट? इन्फिनिटी, है ना? नाउ द ऑब्जेक्ट इज केप्ट एट इन्फिनिटी, है ना? नाउ यू कैन सी द इमेज, है ना, विच इज फॉर्मिंग एट द फोकस, एट द फोकस बिहाइंड द मिरर ऑफ दिस कन्वेक्स मिरर, है ना? इस कन्वेक्स मिरर के बिहाइंड बन रहा है वो इमेज, और कहाँ पे बन रहा होगा? फोकस पे बन रहा होगा. और उसका साइज कैसा होगा? डिमिनिश्ड होगा, है ना? वो साइज कैसा होगा? डिमिनिश्ड होगा, है ना? यस सर. ठीक है, सभी देख पाए? देख लो ना जी आगे जाके उधर. अब तुमको क्या ऐसा उठा के दिखा दे? देखो यहाँ कैमरा, देखो ठीक है, दिख रहा है? हाँ तो देखो हम
बता रहे हैं, ये कन्वेक्स मिरर जो होगा, मीन्स कन्वेक्स लेंस जो होगा और कनकेव लेंस जो होगा, कनकेव लेंस में हमेशा एक डिमिनिश्ड इमेज बनता है ना, कनकेव लेंस में हमेशा एक डिमिनिश्ड इमेज बनता है और उस जो इमेज का करेक्टरिस्टिक्स है वो वर्चुअल एंड इरेक्ट होगा, है ना। तुम किसी भी पोजिशन में ऑब्जेक्ट को रखो, देखो है ना, हम लोगों को उसका जो है एक इरेक्ट और वर्चुअल इमेज बनेगा उसका, है ना। लेकिन इस कन्वेक्स लेंस में हमको एक ही केस है जिसमें एक मैग्नीफाइड इमेज मिलेगा, है ना, जो कि इसका पोल और फोकस के बीच में, जब हम पोल नहीं, ऑप्टिकल सेंटर, है ना, एक लेंस का ऑप्टिकल सेंटर होता है, ऑप्टिकल सेंटर और फोकस के बीच में जब हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे तो हमको एक मैग्नीफाइड आग तो जल्दी दिखेगा। अब जो है इस कन्वेक्स लेंस को हम प्लेस कर रहे हैं, है ना, और ये चार्ट पेपर को चेंज करना होगा, कैसे तो हटाइए, कोई दिक्कत नहीं है, इसी रहने दो, ले आओ जी उसको, फोकल लेंथ है ना, इसका फोकल लेंथ है 15 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर, 10 सेंटीमीटर है सर ये 15 डबल कन्वेक्स 10 सेंटीमीटर है ना, तो 10 सेंटीमीटर में ले आओ जी ऑब्जेक्ट को, स्केल है 10 से कम में ले आओ, मान लो ये 10 है ना, तो इससे कम में ले आओ, पोल ऑप्टिकल सेंटर और किसके बीच में, फोकस के बीच में, और आगे ले आओ, और आगे ले आओ थोड़ा, उधर जाना है ना। अब जो इमेज बन रहा होगा इस लेंस पे, है ना, वो जो इमेज बन रहा होगा वो मैग्नीफाइड इमेज बन रहा होगा, तुम लोग देखो उसको, मेरे शर्ट पे बन रहा, स्क्रीन में नहीं बनेगा, वो वर्चुअल और इरेक्ट इमेज बनेगा, वो स्क्रीन में नहीं, रियल इमेज ही स्क्रीन पे दिखता है, डोंट ऑप्टिकल सेंटर, ये जो है इमेज कहाँ पे हम लोग रखे थे ऑब्जेक्ट को, है ना, और हम लोग को इमेज कहाँ पे मिलता, बियॉन्ड 2f, है ना, देखो ये इमेज बन रहा है यहाँ पे, है ना, थोड़ा सा पकड़ो जी नीचे वाला, है ना, ये देखो इमेज मिल रहा हम लोगों को बियॉन्ड f, है ना, बियॉन्ड 2f, है ना, इमेज बन रहा, स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट होगा, स्मॉलर देन ऑब्जेक्ट होगा, ये तो मैग्नीफाइड होगा, है ना, मैग्नीफाइड इमेज मिलेगा हम लोगों को, है ना, और इमेज का कैरेक्टरिस्टिक्स कैसा होगा, रियल एंड इन्वर्टेड, है ना। अब जो है पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट हम लोग रखते हैं 2f पर, है ना, 2f पर रखा जाए उसको, है ना, और इमेज कहाँ पे मिलेगा हमको, 2f पर मिलेगा, जो कि सेम साइज का इमेज होगा, है ना, वो जो है वो इसको चेंज करना होगा, उसको ऑफ कर दो, किधर रखा हमारा डब्बा, वो हो जाएगा, हो जाएगा बस, है ना। नाउ वी आर पुटिंग द ऑब्जेक्ट इन बिटवीन f एंड 2f डैश, है ना, तो हम लोग को इमेज कहाँ मिलेगा, नहीं हम लोग ऑब्जेक्ट को रखे थे यहाँ पे ना 2f डैश, है ना, द इमेज विल बी ऑब्टेंड वेयर, 2f एट 2f, है ना, ये थोड़ा सा स्क्रीन को नीचे करो, है ना, द इमेज विल बी ऑफ सेम साइज, है ना, द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ द इमेज विल बी व्हाट, रियल एंड इन्वर्टेड, एंड द साइज ऑफ द इमेज विल बी सेम साइज एज द ऑब्जेक्ट, है ना। नाउ चेंज द पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड कीप इट बियॉन्ड 2f, है ना, 2f, यस, है ना। नाउ वेयर वी कैन ऑब्टेन द इमेज इन दिस सिचुएशन, बिटवीन f एंड 2f, है ना। नाउ पुट द स्क्रीन बिटवीन f एंड 2f, एंड हियर इज द इमेज, है ना। नाउ द इमेज इज नॉट हाईली डिमिनिश्ड, इट इज डिमिनिश्ड, है ना, इट इज डिमिनिश्ड, द नेचर ऑफ द इमेज इज व्हाट, रियल एंड इन्वर्टेड, है ना। नाउ वी आर चेंजिंग द पोजिशन ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड वी आर पुटिंग द ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी, है ना। नाउ पुट द ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी, नाउ वेयर विल द इमेज विल बी फॉर्म्ड, एट फोकस, एंड द साइज ऑफ द इमेज विल बी हाईली डिमिनिश्ड, नाउ पुट द स्क्रीन एट फोकस, है ना। नाउ यू कैन सी द इमेज विच इज हाईली डिमिनिश्ड इन साइज, एंड द नेचर इज रियल एंड इन्वर्टेड,
है ना। ठीक है, देख लिए हम लोग इसका मीन्स कन्वेक्स लेंस का भी हम लोग इसके बाद कहां चला जाएगा। अभी जो है इमेज कहां पे बनेगा, फोकस पे बनेगा है ना, और इमेज बिहाइंड द लेंस बनेगा है ना, बिहाइंड द लेंस बनेगा जो कि हाईली डिमिनिश्ड होगा। ठीक है, चलिए तो इस तरह से हम लोग जो है रिफ्लेक्शन और रिफ्रैक्शन ये दोनों चीज का जो एक्सपेरिमेंटल डेमोन्स्ट्रेशन है उसको हम लोग देख लिए है ना।